स्वागत है आपका आज इस वीडियो में। आज हम इस वीडियो में एडजस्टेबल पावर सप्लाई का फ़ोटो डेमो देखेंगे। ये इसका आगे का पार्ट है और ये ऊपर से जाली बनी हुई है एयर पास करने के लिए। यहाँ से हम इसे 220 वोल्ट एसी देंगे। हम इसे 220 वोल्ट एसी दे चुके हैं। इसमें आउटपुट 12 वोल्ट आ रहा है। आप इसमें एडजस्टेबल कर सकते हैं। हम इसे 3 वोल्ट की एलईडी जलाकर आपको दिखाते हैं। ये 3 वोल्ट की एलईडी जल रही है जो 1.73 एम्पियर ले रही है 3.6 वोल्ट। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें।